कभी कभी मीठा खाने की बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती है, लगता है कुछ भी खा ले मीठे में। मैं आपके लिए आज बहुत ही इजी सिंपल सा स्नैक्स लेकर आई हूँ, इनफैक्ट स्वीट स्नैक्स लेकर आई हूँ। मैंने लिया है एक मुट्ठा चूड़ा या पोहा जैसे आप बोलते हो, एक मुट्ठी पफ्ड राइस, और ये मैं ले रही हूँ इलायची दाना, जिसे हम प्रसाद में भी यूज़ करते हैं। और मैं ले रही हूँ यहाँ पे कुछ मूंगफली के दाने। इसे मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और ये हमारा हेल्दी और स्वीट स्नैक्स रेडी है। अभी जब भी आपको क्रेविंग हो मीठे की, आप इस तरीके से बना के खा सकते हो। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और भी अच्छी अच्छी शॉर्ट्स के लिए।